ये लड़की अपनी पेट पर लगे तरबूज में सारा सोना भरने लगती है और ज्वेलर को कुछ नया दिखाने के लिए बोल देती है। जब दुकानदार ज्वेलरी निकल रहा होता है तभी लड़की सारी ज्वेलरी तरबूज में डाल लेती है और शर्ट बंद कर लेती है। तभी ज्वेलर उसको एक हर दिखता है और अपने सारे गहने खोजने लगता है और लड़की से पूछता है मेरा सामान कहाँ है। तभी लड़की उसको बताती है कि एक लड़का आया था जो सारा सामान उठा कर ले गया जब आप ज्वेलरी निकल रहे थे। ज्वेलर कहता है ऐसे कैसे ले गया, 80 लाख का सामान था जो मैंने मंत्री जी के लिए मंगवाया था। तभी वहाँ पुलिस आ जाती है। फिर लड़की कहती है मेरी तबीयत खराब हो रही है, मैं प्रेग्नेंट हूँ ना। तभी कांस्टेबल उसकी करतूत का वीडियो दिखाता है। ज्वेलर्स वाला सारा सोना बाहर निकालने के लिए बोलता है और अपना सारा सोना निकाल लेता है। ऐसे पुलिस वाले के लिए 1 लाइक तो बनता है।